वेलकम फ्रेंड्स। स्वागतम दोस्तों आज के इस वीडियो में हो सकता है ऑडियो क्वालिटी आपको इतनी अच्छी नहीं मिले, क्योंकि पिछले 2-3 दिन से मुझे कोल्ड फीवर था। इस कारण से गले में भी थोड़ा भारीपन आ गया है। फिर भी मैं कोशिश करूंगा बेस्ट से बेस्ट आपके पास ऑडियो क्वालिटी पहुंचाने के लिए। आज की इस वीडियो में हम जिस दवा के बारे में जानेंगे वह है खांसी को ठीक करने वाली दवा है, जिसे हम कफ सिरप भी कहते हैं। यह सिरप 2 दवाओं क्लोरफेंड्रामाइन मेलिएट तथा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड इन दोनों का कॉम्पोजिशन है। इसी की पूरी डिटेल इस वीडियो में जानेंगे, जैसे कि ये जो दोनों दवाइयाँ हैं यह क्या है, इस दवा का प्रयोग किस प्रकार की खांसी में लिया जाता है, किस किस स्ट्रेंथ में ये दवाइयाँ मिलाई जाती है, क्या नाम से मेडिगिस्ट्रोप हम इसको खरीद सकते हैं, अगर किसी को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या हो सकते हैं और कितनी मात्रा में इसे दिया जाना चाहिए, क्या बच्चों में इसका प्रयोग ले सकते हैं, प्रेग्नेंट वुमन में इसका प्रयोग ले सकते हैं, ये बातें और इसके अलावा अन्य महत्वपूर्ण बातें इस सिरप के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें, जिससे पूरी जानकारी आपको मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदिच, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन। चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस सिरप में क्लोरफेंड्रामाइन मेलिएट, जिसे हम शॉर्ट में CPM कहते हैं, यह एक प्रकार की एंटी हिस्टामिन क्लास की दवा है, जिसमें एंटी एलर्जिक दवा भी कहते हैं। यह हिस्टामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करने का तथा एलर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए जो सब्सटेंस जिम्मेदार है उनको ब्लॉक करने का कार्य करती है। साथ ही इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड है, यह एक एंटी टिश्यू दवा है, जिसे आप कफ सप्रेसेंट दवा भी कहते हैं। यह दवा हमारी ब्रेन तक जो नर्व मैसेज ली जाती है उनको ब्लॉक करता है, और ये नर्व हमारे ब्रेन में जो कफ सेंटर है वहाँ पे मैसेज पहुँचाती है। जब ये मैसेज कफ सेंटर तक पहुंच जाता है तो जो कफ प्रोड्यूस करने वाली सेल्स है वो कफ खांसी प्रोड्यूस करती है। लेकिन जब ये नर्व्स मैसेज नहीं पहुंचा पाते तो उस स्थिति में व्यक्ति को खांसी नहीं होती। इस तरह से ये दोनों ही दवाइयां मिलकर खांसी को ठीक करने का कार्य करती है। अगर यहाँ पे इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो इस सिरप में क्लोरफेंड्रामाइन मेलिएट 4 मिलीग्राम प्रति 5 ml की स्ट्रेंथ में होता है, तथा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड ये आपको 10 मिलीग्राम प्रति 5 ml की स्ट्रेंथ मिलेगा। ये 2 ही दवाइयाँ इसमें होती। और इस दवा को जब हम मेडिकल स्टोर पे खरीदने जाते हैं तो हमें ब्रांड नेम की आवश्यकता होती है, इसलिए ब्रांड नेम को भी यहाँ पे जान लेते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि कोरेक्स DX सिरप, कोडीस्टार DX सिरप, टेस्क्यू DX सिरप, जीडेक्स सिरप, ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है। इसके अलावा भी हो सकता है कोई दूसरी ब्रांड भी आपको अपने एरिया में मिल जाए, क्योंकि जो यह दवा है बहुत ही पॉपुलर है, सभी कंपनियों द्वारा बनाई जाती है। आप जो भी आपको आसानी से मिले, जिसका कंपोजिशन CPM तथा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हो, तो उसे आप ले सकते हैं। सबका एक जैसा ही असर होता है। अब अगर यहाँ पे इसकी प्राइस की बात करें कितने रुपए में मिल जाती है, तो इसकी जो 100 ml की बोतल है यह आपको 90 रुपये से लगाकर 120 रुपये की अलग अलग MRP मिल जाएगी, क्योंकि जो कंपनी है अपनी अकॉर्डिंग प्राइस रखती है, हर ब्रांड के अकॉर्डिंग अलग अलग प्राइस होती है, लेकिन जो एवरेज प्राइस है 90 रुपये से लगाकर 120 रुपये ही होती है। अब इसके यूजर्स को जान लेते हैं, किन किन प्रकार की स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, किस खांसी को ठीक करने में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि ये एंटी हिस्टामिनिक तथा एंटी टिश्यू कॉम्बिनेशन की एक दवा है, तो इसका मुख्य रूप से प्रयोग कफ खांसी को ठीक करने के लिए लिया जाता है। खांसी 2 प्रकार की होती है। पहली होती है वेट कफ, जिसे हम गीली खांसी भी कहते हैं, दूसरी होती है ड्राई कफ। वेट कफ उस प्रकार की खांसी है जिसमें व्यक्ति को खांसी के साथ में फ्लेगम बलगम आता है, और ड्राई कफ खांसी है जिसमें सिर्फ खांसी ही चलेगी, उसमें बलगम व्यक्ति को नहीं आएगा। तो इस सिरप का प्रयोग है उस समय लिया जाता है जब व्यक्ति को ड्राई कफ हो, जब खांसी के साथ में बलगम नहीं आए। और यह खांसी ज़्यादातर होती है एलर्जिक से प्रॉब्लम होने के कारण, और कई बार अस्थमा का कोई पेशेंट है उसको हो सकती है, या कोई पोल्यूशन के कारण कोई स्मोकिंग का पेशेंट है उसको भी हो सकती है। तो अगर ड्राई कफ किसी को प्रॉब्लम हो, किसी भी कारण से हो, तो उस ड्राई कफ को ठीक करने के लिए यह दवा दी जाती है। ड्राई कफ के अलावा जैसा कि CPM एक एंटी हिस्टामिनिक तथा एंटी एलर्जिक दवा है, तो इसका प्रयोग बहते हुए नाक को रोकने के लिए, छींकों को रोकने के लिए, आंखों में जो पानी आ रहा है उसको रोकने के लिए, इसके अलावा जो कॉमन कोल्ड के हल्के फुल्के सिम्टम्स है उनको रोकने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है, और बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। इसका प्रयोग बिना डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं, क्योंकि एक OTC प्रोडक्ट है, ओवर द काउंटर भी आपको ये मिलता है। अब अगर जाने यदि सिरप के किसी को साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को डिजीनेस रहेगा, साथ ही ड्राई माउथ तो हो सकता है, मतलब मुंह में सूखापन लगना, गले में सूखापन लगना, नाक में सूखापन भी लग सकता है, कॉन्स्टिपेशन होना, थकान लगना तथा ब्लर विजन होना, यह भी इसके साइड इफेक्ट है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरा अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही इस सिरप को लेना बंद कर अपने डॉक्टर से मिले। हालांकि ये जो सभी साइड इफेक्ट बताए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करते, लेकिन सीवियर हो जाए तो सिरप को लेना बंद करें। एक बार यहाँ पे रुको,
वीडियो काफ़ी अच्छा लग रहा है, पसंद भी आ रहा है, जानकारी भी अच्छी है, तो वीडियो को लाइक करो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ऐसी ही जानकारी वो भी मिलती रहे। अब हम जान लेते हैं साइरप को किस प्रकार से लेना होता है, इसकी डोज क्या होती है, क्या इसे बच्चों में तथा प्रेग्नेंट वुमन में दिया जा सकता है। तो जो एडल्ट के लिए तथा ओल्ड एज पेशेंट की इसकी डोज है वो है 5 ml, दिन में 2 बार दिया जाएगा, 5 ml सुबह तथा 5 ml शाम को, और ज़्यादा आवश्यकता हो तो दिन में 3 बार भी दिया जा सकता है। और इस सिरप को हमेशा खाने के बाद लेना होता है, जिससे गैस्ट्रिक इरिटेशन को रोका जा सके। और ज़्यादा खांसी चल रही है तो जरूरी नहीं आप खाने के बाद लें, खाने के पहले भी इसको ले सकते हैं। और जो इसका ड्यूरेशन होता है सामान्यतः 3 दिन से लगाकर 5 दिन का होता है। उसके बाद खांसी ठीक हो जाती है, फिर भी नहीं हो तो 10 दिन से लगाकर 15 दिन भी इसका प्रयोग ले सकते हैं। अगर यहाँ बात करें बच्चों में तथा गर्भवती महिलाओं में इसको दिया जा सकता है, तो यह एक सेफ मेडिसिन है जो बच्चों में भी दी जा सकती है तथा गर्भवती जो महिलाएं उनमें भी दी जा सकती है अगर ड्राई कफ की उनमें समस्या है। और यदि किसी व्यक्ति को इस सिरप को देने के बाद में भी खांसी नहीं रुके तो डॉक्टर के द्वारा कुछ एंटीबायोटिक दवाइयां दी जाती है, जिसमें डॉक्सीसाइक्लिन 100 मिलीग्राम कैप्सूल सबसे ज़्यादा पसंदीदा कैप्सूल है, और इसके अलावा अमोक्सिसिलिन 500 मिलीग्राम के कैप्सूल भी दिया जाता है। ये एडल्ट में दिया जाता है, और यह प्रेग्नेंट वुमन में नहीं दिया जाएगा, बच्चों में नहीं दिया जाएगा, सिर्फ जो एडल्ट है सामान्य कंडीशन में है उनको ये दिया जा सकता है। इस तरह से यह सिरप लेके पेशेंट की जो खांसी उसको ठीक किया जाता है, और खांसी ठीक नहीं होती साथ में एंटीबायोटिक सिरप भी दी जाती है। और दोस्तों इसके अलावा खांसी के अलग अलग जो प्रकार है, ड्राई कफ तथा वेट कफ, इसमें अलग अलग प्रकार की कौन कौन सी दवाइयां दी जाती, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है, जिसका आप लिंक यहाँ पे एंड स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे क्लिक करके इसको आप पूरी डिटेल में जान सकते हैं। और इसके अलावा कोई कॉमन कोल्ड की जो दवाइयां हैं जिसके बारे में आप जानकारी जानना चाहते हैं, अभी तक मैंने उसका वीडियो नहीं बनाया, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें, उसके लिए मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को यही खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।